मुझे ना हर क्विजीन का इंडियन वर्जन काफ़ी पसंद है, जैसे कि ये ब्रेड पिज़्ज़ा काफ़ी जल्दी बन जाता है एंड टेस्ट अमेजिंग। चलो बना लेते हैं। इसके लिए ब्रेड की स्लाइसेस को एक साइड से टोस्ट करके रख लेंगे और एक बोल में अनियन, टमेटोज और कैप्सिकम को चॉप करके रख लेंगे टॉपिंग के लिए। अब ब्रेड स्लाइसेस में पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे, अगर नहीं है तो कोई भी सॉस लगा लेना। चीज़ रख देंगे उसके ऊपर, सब्जियाँ, देन मोर चीज़ एंड इसको लो फ्लेम पे एक बटर से ग्रीस किए हुए पैन में रख देंगे। साथ में एक छोटा सा बोल रखेंगे जिसमें आइस क्यूब्स डालेंगे। इससे क्या होगा